ते लोक घडी घेऊन बसले आणि राज्यात तुतारीने बाजी मारली एन सी पी निरीक्षक अफजल फारुखी यवतमाळ राष्ट्रवादी काँग्रेस शरद पवार गट सदैव ॲक्टिव्ह मोडमध्येच राहतो आधीच्या राजकीय घडामोडीमुळे लोक समजत होते घडी गेली आता तुतारी काय करणार पण लोकसभा निवडणुकीत ज्यांच्याकडे घडी होती ती घडी घेऊन ते बसले आणि तुतारीने बाजी मारली त्यामुळे आता राष्ट्रवादी शरद पवार कडे तेच लोक पुन्हा परतण्याच्या मार्गावर आहेत अशी खोचक टीका राष्ट्रवादी काँग्रेस शरदचंद्र पवार गटाचे पक्षाचे वरिष्ठ पदाधिकारी विभागीय समन्वयक व जिल्हा निरीक्षक अफजल फारुके यांनी यवतमाळ ये येथे आयोजित पत्रकार परिषदेदरम्यान माध्यमांशी बोलताना केली राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष शरदचंद्र पवार पक्षाने यवतमाळ जिल्ह्याच्या सात विधानसभेच्या जागांपैकी यवतमाळ पुसद उमरखेड व राळेगाव या चार जागांवर निवडणूक लढण्यासाठी महाविकास आघाडीसमोर आपला दावा केला आहे अशी माहितीही विभागीय समन्वयक व जिल्हा निरीक्षक अफजल फारुखी यांनी केली आहे फारुखी यांनी विविध मुद्द्यावर आपले मत मुद्द मांडताना म्हटले की लोकसभा निवडणुकीदरम्यान पक्षासोबत गद्दारी करणाऱ्या नेत्यांना नेत्यांची तक्रार आली असून त्यांना रेखांकित करून त्यांच्या संबंधात पक्षाच्या वरिष्ठ नेत्यांना माहिती दिली जाईल यावर वरिष्ठ नेतेच कारवाईचा निर्णय घेतील अशी माहिती त्यांनी दिली ते म्हणाले आम्ही सोबत मिळून यवतमाळ जिल्हा राष्ट्रवादी काँग्रेसमय करण्यासाठी मेहनत घेत आहोत स्थानिक स्वराज्य संस्थेच्या निवडणुकीत राष्ट्रवादी काँग्रेस शरद पवार गटाचा झेंडा फडकवू असा आशावाद ही अफझल फारुकी यांनी व्यक्त केला पत्रकार परिषदेत त्यांच्यासोबत जिल्हाध्यक्ष वर्षा निकम चंद्रकांत उर्फ बाबासाहेब गाडे पाटील सह अनेक पदाधिकारी हजर होते विकास आघाड़ी की सीट थी उसमें आपके राष्ट्रवादी कांग्रेस के शरद पवार शरद पवार गुट के कुछ नेता थे जिन्होंने तो विरोध में काम किया था उनके बारे में और इस इस पद पर, पर शिकायत भी की गई दे थी उस शिकायत का क्या समाधान है देखिए मुझे तो रिपोर्ट आज मिली है कि कुछ नेताओं ने या कुछ कार्यकर्ताओं ने महा आघाड़ी के एंगेस्ट में काम किया अब मैं उसकी छानबीन करके मैं प्रदेश को मैं रिपोर्ट दूंगा प्रदेश मुझे लगता है जो भी उचित फैसला होगी उस फैसला को सब मानेंगे आज हम जो आपके यवतमाल में खासतौर से आए हैं चार विधानसभा में राष्ट्रवादी कांग्रेस चुनाव लड़ेगी आज ये निर्णय लिया गया है उसमें यवतमाल शहर यवतमाल विधानसभा और आर्नी क्या क्या नाम है राले रालेगांव और पुसद इन चारों विधानसभा में राष्ट्रवादी कांग्रेस चुनाव लड़ेगी ये कार्यकर्ताओं की डिमांड है इन डिमांड को लेकर मैं मुंबई जाऊंगा जन पाटिल साहब आदरणीय शरद पवार साहब के सामने इस बात को रखूंगा महाविकास अघाडी की के बाद में राष्ट्रवादी में जो चोट पड़ी थी उसका असर यवतमाल नहीं साहब तो सभा के पहले राष्ट्रवादी शरद पवार एक तरह से सीट में स्लीपर सेल में थी स्लीपिंग में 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 और लोकसभा इलेक्शन के आने के बाद बाद सीटें आने दिखाई दे रही है है ऐसा नहीं है कि स्लीपर सेल में हम थे हम एक्टिव पहले भी थे आज भी हैं अब और ज़्यादा एक्टिव हो गए लोग ये सोच रहे थे कि घड़ी चली गई तो पता नहीं तुतारी में क्या कर पाएंगे घड़ी वाली घड़ी लेके बैठे रहे और तुतारी वालों ने बाजी मार ली अब वो लोग जो वहाँ गए थे वो वापस आने की कोशिश कर कु रहे हैं तो ये पार्टी फैसला करेगी कि क्या करना है हमारा काम है हम अपना काम करते जाइए हम अपना काम कर रहे हैं और हम संगठन को बढ़ाने की चेष्टा कर रहे हैं हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि चार विधानसभा तो है ही है जहां हम डिमांड कर रहे हैं जहां हमारा संगठन बहुत मजबूत है लेकिन हम सातों विधानसभा में राष्ट्रवादी कांग्रेस का झंडा बनाना चाहते हैं फहराना चाहते हैं चाहे वो नगर परिषद हो पंचायत समिति हो जिला परिषद हो इन जगह पे भी राष्ट्रवादी कांग्रेस का झंडा फहराए एपीएमसी हो इसी कोशिश के लिए इसी को आगे बढ़ाने के लिए हम यहाँ हैं हम स्लीपर से सेल नहीं हैं हम एक्टिव सेल हैं सीटों के दावे नहीं ये तो ठीक है सबको तो खुश कर नहीं सकता आदमी अब कुछ नेता चर्चा नाराज होंगे तो कुछ अच्छे लोग जुड़ेंगे भी नाराजगी तो रहती ही है लेकिन उनकी नाराजगी को भी दूर करने की चेष्टा करेंगे हम हम इसीलिए तो आए हैं नहीं जो दूसरी जगह दी जाएगी ना उनको सीट पूरे महाराष्ट्र में छे साथी ही थोड़ी है दो सौ अठासी में से सात में से चार ही तो हम मांग नहीं यहाँ यवतमाल से वर्धा वर्धा में आप देखिए वर्धा में हमारी सीट हमें मिली सीट तो हम वहां से चुन कर आए अगर चार सीट हमें मिलेगी तो हम चुन के आएंगे हम वही मांगेंगे या वही लड़ेंगे जहां हम चुन के आने की शक्ति रहेगी